लोग बहुत ही इजी और शॉर्ट तरीके से एक रीजनिंग का क्वेश्चन लेके आए हैं जो बनाने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो यहाँ क्या जितना भी डिजिट दिया है उसको देखते हैं। 6 और 8 दिया है तो क्या करेंगे, 6 और 8 को गुना करेंगे तो 6 8 48 आया और उसमें प्लस कितना कर देंगे, 3 कर देंगे। ठीक है, तो कितना आ जाएगा हमारा 51। ठीक है, उसी तरह 15 चौका कर देंगे तो 15 × 4 = 60 आया और ये प्लस कर देंगे 5 तो हो जाएगा हमारा 65। उसी तरह अगर 20 बचे करते हैं हम लोग, 20 × 5 करते हैं तो 20 बचे 100 आता है। और अगर इसमें हम लोग +20 कर देते हैं तो हमारा आंसर कितना निकल जाता है, 120। ऑप्शन में दिया हुआ है सी, इसका सी नंबर सही आंसर है।